90% लोग एसी इंस्टॉल करते वक्त ये गलती कर देते हैं। एसी की पाइप को बिना सपोर्ट दिए ही छोड़ देते हैं। एसी इंस्टॉल करते वक्त सिर्फ इंडोर और आउटडोर लगाना ही काफी नहीं होता, सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट होता है पाइप को प्रॉपरली सपोर्ट देना। यहाँ देखिए, मैं कॉपर की पाइप को दीवार पर क्लैंप की मदद से प्रॉपर फिक्स कर रहा हूँ। अगर पाइप लूज छोड़ दी जाए तो वाइब्रेशन से आवाज आती है और धीरे धीरे जॉइंट लूज हो सकता है। कभी कभी गैस लीक भी इसी वजह से होता है। इसी वजह से पाइप के हर 2-3 फीट के हिस्से पर क्लैंप लगाना जरूरी होता है। इससे पाइप स्टेबल भी रहती है और काम में फिनिशिंग भी अच्छी आती है और फ्यूचर में भी कोई प्रॉब्लम नहीं आती। एक छोटी सी फिनिशिंग और बहुत बड़ा फ़र्क। ऐसी ही एसी इंस्टॉलेशन की सही जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो करें। जल्द ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।